अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूअर्स। मैं अब्दुल क़य्यूम DHL और कैंट AZ कमर्शियल ब्रॉडवे से। मेरे आज की वीडियो का जो टॉपिक है 12 मरला घर सिंगल स्टोरी मुकम्मल तैयारी करें तो क्या अखराजात आएंगे। आइए वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और बेल के बटन को दबा लीजिए ताकि आने वाली जो नई वीडियो है वो आपको बआसानी मिल सके। तो काइंडली वीडियो एंड तक देखा करें, उससे आपको मुकम्मल रहनुमाई मिलेगी। और अगर आप समझें कि ये वीडियो आपके फ़ायदेमंद है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए और कमेंट्स भी कीजिए। तो शुरू करते हैं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूअर। 12 मरला घर सिंगल स्टोरी बनाए मार्च 2025 में, तो क्या अखराजात आएंगे पहले आपको ग्रे वर्क बताते हैं और फिर आपको इसकी मुकम्मल तैयारी के बारे में बताते हैं। शुरू करते हैं वीडियो को। नंबर 1 पे आ रहा है ईंट डबल क्वालिटी की है, 68,000 ईंट लग रही है, 18,500 रेट है, 12,58,000 पे बनेंगे। नंबर 2 पे रेत रावी है, 5800 क्यूबिक फीट है, 50 रुपये रेट है, 2,90,000 पे बनेंगे। नंबर 3 पे बजरी क्रश है और ये 2050 क्यूबिक फीट लग रही है, 150 रुपया रेट है, 3,07,500 रुपया ये बनेगा। नंबर 4 पे सीमर ग्रेड 53 मैपल लीफ है, 850 बैग लगेंगे, 1,330 रुपये रेट है, 11,30,500 रुपये ये बनेंगे। नंबर 5 पे स्टील ग्रेड 60 है, 2900 के जी सरिया लगेगा, 265 रुपये रेट है, 7,68,500 ये लगेंगे। नंबर 5 पे 5A है, टर्माइट प्रूफिंग है, 8 बोतल लगेगी, 5,000 रुपया पर बोतल रेट है, 40,000 आपकी ये लगेंगे। नंबर 6 पे रोडी बज्जर है, 600 क्यूबिक फुट लगेगा, 95 रुपये रेट है, 57,000 रुपया आपका ये बनेगा। नंबर 7 पे खुदाई भराई गसू फिलिंग है, 13,500 क्यूबिक फुट एरिया है, 23 रुपये रेट है, 3,10,500 ये बनेंगे। और नंबर 8 पे बिटुमेन केमिकल है, 50,000 ये लगेगा। नंबर 9 पे इलेक्ट्रिकल कंड्यूट्स हैं, 1,10,000 रुपये ये लगेंगे। और नंबर 10 पे इलेक्ट्रिशियन मजदूरी है, 85,000 रुपया ये लग जाएगी। नंबर 11 पे शटरिंग स्टील प्लेट है, 1900 क्यूबिक फीट 1900 स्क्वायर फीट शटरिंग है, 50 रुपये रेट है, 95,000 ये बनेगा। नंबर 12 पे प्लम्बर वर्क्स पाइप ठंडे गर्म पानी के पाइप है, 5,75,000 रुपये में आप ये आ जाएंगे, जिसमें आपके गलियों का सीवरेज आ जाएगा, ठंडे गर्म पानी के पाइप, सुई गैस के पाइप, GI के पाइप, सारे पाइप आ जाएंगे। और नंबर 13 पे प्लम्बर की मजदूरी है, 85,000 ये लगेगी। नंबर 14 पे ठेकेदार मिस्त्री मजदूर की लेबर है, 1900 स्क्वायर फुट एरिया है, 500 रेट है, 9,50,000 रुपये आपके ये बनेंगे। नंबर 15 पे पॉलीथीन शीट है, 6500 रुपये की ये लगेगी। नंबर 16 पे मेन गेट स्टील है, 1,75,000 रुपये का ये लग जाएगा। नंबर 17 पे बोरिंग पंप है, 1,20,000 ये लगेंगे। नंबर 8 पे चौकीदार सैलरी 4 महीने 30,000 रुपये की, 1 महीने की सैलरी 1,20,000 ये लग जाएगा। नंबर 19 पे छत टाइल ब्रिक्स 6,650 ब्रिक्स लग रही है, 18,000 रेट, 1,19,700 रुपये ये बनते हैं। और नंबर 20 पे नक्शा बनवाई है, 95,000 ये लग जाएगा। और नंबर 21 पे बिजली के बिल है, 38,000 आपके ये लगेंगे। अगर टोटल हम ग्रे वर्क के अखराज देखें तो 68,44,700 रुपये आपके ये बनते हैं एक 12 मरला घर के सिंगल स्टोरी बनाने के। अब हम आपको बताते हैं कि अगर हम मुकम्मल तैयारी करते हैं 12 मरला घर सिंगल स्टोरी की तो उस पर क्या अखराजात आ रहे हैं। तो नंबर 22 पे सेफ्टी ग्रिल है, 1,25,000 रुपये की ये लग जाएंगे। नंबर 23 पे चौखट दरवाजे हैं, तकरीबन 1.5 लाख रुपए की ये है। नंबर 24 पे मेन दरवाजा लकड़ी का 1,20,000 का लग जाएगा, सॉलिड डोर है। अगर आप आम डोर लगाएंगे तो सस्ता पड़ जाएगा। कमरों के दरवाजे हैं, ये हम पैनल डोर मलेशिया वाले लगा रहे हैं, तो ये आपका इसमें हार्डवेयर है, लॉक है और प्लस डोर है, 2,40,000 आपके ये लगेंगे। नंबर 25 पे कमरों के दरवाजे, सॉरी 12 तो दरवाजे आपको बता चुका हूँ, 20,000 में एक दरवाजा पड़ा, 2,40,000 बनेंगे। नंबर 26 पे टाइल फर्श की है, जो हम मार्बल या टाइल लगाएंगे, 2,000 स्क्वायर फुट हमारा एरिया बनेगा, 290 रुपये पर स्क्वायर फुट की इसकी कॉस्ट आ रही है, 5,80,000 ये बनेंगे। और नंबर 27 पे ना बाथरूम की टाइल है, 600 स्क्वायर फुट टाइल लग रही है और 270 रुपये रेट है, 1,62,200 रुपया ये बनेगा। नंबर 28 पे सीमेंट टाइल बॉन्ड है, जो हमारा लगेगा, बाथरूम में टाइल लगनी है, फ्लोर पे टाइल लगनी है, 80,000 रुपये का आपको ये लग जाएगा। नंबर 29 पे किचन काउंटर मार्बल है, एक अदद किचन काउंटर है, 35,000 ये लगेंगे। नंबर 30 पे सीढ़ी का मार्बल एक अदद सीढ़ी 80,000 रुपये में ये लग जाएगी। नंबर 31 पे टाइल फिक्सिंग लेबर आएगी आपकी, 2,60,000 रुपये, 100 रुपये पर स्क्वायर फुट के हिसाब से,
आपकी टाइल लगेगी। नंबर 32 पे इलेक्ट्रिकल स्विच प्लेट्स हैं, डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है, और ये तकरीबन 4,50,000 रुपये का आपका सारा सामान लगने वाला है। और नंबर 34 पे प्लम्बर वर्क बाथरूम की फिटिंग है, फिक्सर्स है, 2,75,000 के लगेंगे। नंबर 35 पे सीढ़ी की रेलिंग आ जाएगी SS की, 80 रनिंग फिट है, 1,350 रुपये, 1,08,000 ये बनेंगे। नंबर 36 पे किचन हुड होब है, 35,000 का ये आपका लग जाएगा। नंबर 37 में किचन में लकड़ी का काम है, ये तकरीबन आपका 2.25 लाख रुपए में ये हो जाएगा। नंबर 38 में बेडरूम की अलमारियां हैं, दो अलमारियां हैं, 1,70,000 रुपये का आपका बनेगा। अलमारियों का काम 85,000 में एक अलमारी आपको बनेगी। 39 नंबर पे एल्यूमिनियम की खिड़कियां 3,50,000 रुपये में आपकी जो खिड़कियां हैं वो आपको बन जाएंगी। और नंबर 40 पे पेंट वर्क है, 4,50,000 आपका 12 मरला घर का अंदरूनी और बैरूनी पेंट और पॉलिश दरवाजे का जो खर्चा है वो हो जाएगा। नंबर 11 पे नंबर की लेबर है बाथरूमों की, और जो काम आपका रिमेनिंग रहता है फिनिश वर्क का, तो 70,000 पे ये लग जाएगा। मुकम्मल तैयारी के जब हम अखराजात ओवरऑल देखते हैं तो आपका ये जो प्रोजेक्ट बन रहा है 40,35,200 रुपये आपके ये लग रहे हैं। 40,35,200 ये हो गए, और 40,35,200 ये जमा 68,44,700, ये आपका 1 करोड़ ये आपके जो पैसे बन रहे हैं तकरीबन 1 करोड़ 1,08,00,000 समथिंग की अमाउंट आपकी जो है वो बन रही है। 1,08,00,000 1 करोड़ और तकरीबन 1,09,00,000 समथिंग की आपकी अमाउंट बनती है। तो बताइएगा आज की वीडियो जो है वो आपको कैसी लगी है। मैं बल्कि आपको लिख के भी दोबारा से बता देता हूँ कि 68 44,700 जमा 40 35 200 इज इक्वल टू 1,08,79,900। 1,08,79,900 मुकम्मल तैयारी। अगर हम इसको देखें तो आपके जो अखराजात हैं टोटल जो आपके आते हैं 1,08,79,900 मुकम्मल तैयारी करेंगे तो आपके जो इसके अखराजात हैं वो आएंगे। तो काइंडली बताइएगा आज की वीडियो आपको कैसी लगी है। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, सब हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जज़ाकल्लाह खैर।